हेलो दोस्तों, देखिए हमने एलजी का एयर कंडीशनर है जो कि हमने सीधा सोलर से चला दिया है। ये हमारे पैनल लगे हुए हैं 300 वाट के। 3 पैनल ये हैं और 3 पैनल ये हैं। 6 पैनल हमारे लगे हुए हैं। अभी हमारा एम्पियर ले रहा है 11 एम्पियर। फुल कूलिंग पे चल रहा है और वोल्ट आ रही है हमारी 247 वोल्ट। देखिए रनिंग है, कंप्रेसर रन हो रहा है। ये दोस्तों कूलिंग पाइप है, बिल्कुल चिल्ड हो रहा है। अंदर का भी दिखाते हैं अभी आपको इंडोर। देखिए आप वोल्ट देख लीजिए, 248 वोल्ट आ रही है और अभी 9 एम्पियर ले गया है। और हमारा अंदर चल रहा है। कैमरा क्लियर नहीं आ रहा है। बाईस में और हमारा रूम ठंडा भी हो चुका है। रूम टेम्परेचर 23 आ रहा है। 2 टन का एयर कंडीशनर है। जो कि हमारा 2 टन का 3 स्टार एसी है। सोलर से रन किया है हमने डायरेक्ट। इसमें एक और फंक्शन दिया गया है कि जब भी अगर हम इसको बिजली से चलाएंगे तो ये जो है हमारा फर्स्ट प्रायोरिटी सोलर को देगा। सबसे पहले जितनी हमारी सोलर से पावर मिल रही है उसको लेगा, बाद में बिजली कंज्यूम करेगा। देख सकते हैं अभी भी 9 एम्पियर पे चल रहा है और 248 वोल्ट है। 248 वोल्ट हमने इसको डीसी दे रखी है। हम इसमें 280 वोल्ट तक डीसी दे सकते हैं। अब भी देख सकते हैं रनिंग है। ये बिल्कुल लाइव वीडियो मैं आपके सामने बना रहा हूँ। इसमें हमारा सोलर से चलाने में जो कॉस्टिंग आई है इस एयर कंडीशनर को, एलजी का ड्यूअल इन्वर्टर वाला एयर कंडीशनर है हमारा। इसमें 12,000 रुपये की एक्स्ट्रा कॉस्ट आई है। अगर किसी को भी अपना चलवाना हो तो आप कांटेक्ट कर सकते हैं। देखो बिल्कुल फर्स्ट क्लास कूलिंग आ रही है। ये और सोलर के एसी की तरह फेक एसी नहीं चल रहा है जो कि घूमते नहीं है, कुछ भी नहीं करते हैं। तो ये हमारा बिल्कुल एक्चुअली 2 टन का एयर कंडीशनरिंग का काम कर रहा है। तो बिल्कुल मस्त फंक्शन जो इसके अंदर दिया है। इसमें ना ही किसी बैटरी की ज़रूरत है। इसको आप अपने इन्वर्टर से भी रन कर सकते हैं। अभी हमारा 6 एम्पियर ले रहा है। देखो देख सकते हैं 6 पैनल लाइव है बिल्कुल। ये हमारी पैनलों की वायर आ रही है, इधर से आ रही है। ये वैसे देखिए ये 2 वायर आ रही हैं और ये मीटर से होते हुए 6 एम्पियर 250 वोल्ट और हमारा एयर कंडीशनर रनिंग है। रूम में भी देख सकते हैं 5 डिग्री पे चल रहा है, कंप्रेसर रन है और आप साउंड महसूस कर सकते हैं हवा की। बिल्कुल बहुत स्पीड में कूलिंग कर रहा है। ओके।